दुनिया का पचहत्तर फीसद हिस्सा पानी और पच्चीस फीसद हिस्सा खुश्की पर है। हैरत की बात यह है पच्चीस फ़ीसद ज़मीनी हिस्से को आज तक किसी ने नहीं देखा है ज़मीन का यह हिस्सा आज तक एक्सप्लोर नहीं किया जा सका ये हिस्सा ज़मीन के घने जंगलात, बादलों से ढकी पहाड़ियों और दूर दूर तक पहले रेगिस्तान पर मुहित है जहाँ इंसान का जाना इंतहाई मुश्किल काम है ज़मीन का एक हिस्सा ऐसा भी है जिसके बारे में इंसान ज़रा भी नहीं जानता और वो हिस्सा समंदर है इस समंदर के बारे में इंसान सिर्फ थोड़ा बहुत इलम रखता है हम ये भी नहीं जानते कि समंदर की गहराई कितनी है इस समंदर में मछलियों के अलावा कौन कौन सी मखलूक रहती हैं और समंदर की तह में कौन कौन से राज छुपे हुए हैं दोस्तों समंदर हमारी सोच से भी ज़्यादा गहरा है समंदर की इस गहराई को मजीदी जानने के लिए समंदर की सतह से शुरू करते हैं दोस्तों समंदर में स्कूबा डाइवर्स को 40 मीटर की गहराई तक जाने की इजाज़त होती है सौ मीटर की गहराई डाइवर्स के लिए बहुत खतरनाक होती है अगर ये डाइवर्स एहतियात ना करें तो पानी के प्रेशर की वजह से इनके जिसम के हिस्से काम करना छोड़ सकते हैं अगर 1280 मीटर की गहराई पर जाएं तो लेदर बैग सी टर्टल पाए जाते हैं ये टर्टल दुनिया में पाए जाने वाले टर्टल से बड़े होते हैं इनका वजन तकरीबन छः सौ किलोग्राम होता है 2000 मीटर की गहराई पर ब्लैक ड्रैगन फिश पाई जाती है यह समंदर में अंधेरे की तरह काली कालीसियाँ होती है इसको सिर्फ लाइट से देखा जा सकता है बाईस सौ पचास मीटर की गहराई पर स्पारो वेल नामी मखलूक पाई जाती है जो चौदह मीटर लंबी होती है तीन हज़ार आठ सौ मीटर की गहराई पर टाइट एनिक का मलबा अभी तक मौजूद है चार हजार मीटर की गहराई पर अबेसल जोन शुरू हो जाता है जहां पानी का प्रेशर ग्यारह हज़ार पाउंड पर स्क्वायर इंच होता है एंजलर फिश और वाइबर फिश भी इसी मकाम पर पाई जाती है मजीद नीचे जाया जाए तो आठ सौ तीस मीटर की गहराई पर दुनिया की सबसे ऊँची बिल्डिंग बुर्ज खलीफा का टाप पाया जाएगा अगर इसको उल्टा करके समंदर में डाला जाए यह समंदर का वो हिस्सा है जहाँ सूरज की किरणें पहुँच सकती हैं इससे नीचे जाएं तो 1000 मीटर की गहराई पर समंदर का वो हिस्सा आ जाता है जिसको टोलाइट जोन कहा जाता है इस पॉइंट से नीचे सूरज की रोशनी नहीं पहुंच पाती और हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा होता है 1000 मीटर की गहराई पर पानी का प्रेशर 1500 हज़ार हो जाता है इस जगह ज्वाइंट स्क्वाइड भी पाए जाते हैं जो कि डीप सी की खतरनाक मखलूक है 6500 मीटर की गहराई पर यूएस की रिसर्च सबमेरिन ही जा सकती है जिसे डी एस कहा जाता है यह वही सबमेरिन है जिसने टाइटेनो को दरियाफ्त किया था 8,840 मीटर की गहराई पर माउंट एवरेस्ट का टॉप आ सकता है अगर इसको उल्टा करके समंदर में डाला जाए सन उन्नीस में डॉन वेलिश और जेको स्पीकारार्ड ने दस मीटर और 10,916 मीटर की गहराई तक जाकर एक वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया था इनकी सबमरीन को यहां तक पहुंचने के लिए पाँच घंटे लगे थे पानी का प्रेशर ज़्यादा होने की वजह से इनकी सबमेरिन में क्रैक पड़ना शुरू हो गए थे और उनको उसी वक्त वापस लौटना पड़ा था समंदर में दस हज़ार नौ सौ बहत्तर मीटर की गहराई में जाएं तो ये इतना ही फासला होता है जितना कि एक उड़ती हुई कमर्शियल फ्लाइट का ज़मीन से फासला और आखिर में जिस गहराई में इंसान जा पाया है वो ग्यारह हज़ार मीटर है समंदर के इस पॉइंट पे जाने वाला शख्स विक्टर वस्कोर एक नेवल आफिसर है विक्टोर ने यह कारनामा डीप सी सबल फैक्टर में बैठ कर अकेले अंजाम दिया था समंदर की ये जगह चैलेंजर डीप के नाम से जानी जाती है रिसर्चर का मानना है कि यह सबसे गहरा पॉइंट नहीं है ये सिर्फ वो पॉइंट है जहाँ तक अभी तक इंसान जा पाया है इंसान समंदर में जहाँ तक भी गया है या जो कुछ भी देखा है वो समंदर का सिर्फ पाँच फ़ीसद माना जाता है समंदर के पचानवे फ़ीसद हिस्सा में कौन कौन सी मखलूक पाई जाती हैं और कौन कौन से राज पोशीदा हैं इनके बारे सिवाए अल्लाह किसी को नहीं मालूम उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा मिलते हैं अगली वीडियो में अल्लाह हाफिज़